क्या आपको भी लगता है कि किसी की याद करने पर ही हिचकी आती है? असल में ये एक मिथ है, लेकिन आखिर हिचकी आती क्यों है? जब हमारा डायाफ्राम यानी पेट और फेफड़ों के बीच की मांसपेशी अचानक सिकुड़ती है, तो हम जोर से सांस अंदर लेते हैं, लेकिन उसी समय हमारा वॉइस बॉक्स ग्लॉटिस बंद हो जाता है, जिससे हिचकी की आवाज़ आती है। हिचकी आने के मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं, जैसे जल्दी जल्दी खाना, बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले खाना, ठंडा और गर्म एक साथ खाना, स्ट्रेस और एक्साइटमेंट, या फिर गैस और एसिडिटी, या कुछ मेडिकल कंडीशंस। अक्सर हिचकी कुछ ही मिनटों में अपने आप चली जाती है, लेकिन अगर हिचकी कई घंटों तक ना रुके तो डॉक्टर से मिलना ज़रूरी है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।